हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज हम आपको फार्माकोलॉजी एंड टॉक्सिकोलॉजी में पेंसिलिन एंड अदर एंटीबायोटिक्स इफेक्टिव अगेंस्ट मेनली अगेंस्ट ग्राम पॉजिटिव ऑर्गेन्स पे 73 चैप्टर कराने जा रहे हैं, जिसमें पेंसिलिन है। पेंसिलिन द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफ द एंटीबायोटिक्स आर अबाउट फ्रॉम पेंसिलिन नोटिलिन एंड केमिस्ट्री of penicillin. The basic structures of a penicillin consist of thiazolidine rings fused with a beta lactam rings. These two rings constitute the six amino penicillin acids nucleus. A side chain is attached to six APA nucleus. The commonly used penicillin is a benzyl penicillin or penicillin G. उसके बाद एंटी माइक्रोबायल एक्टिविटीज। पेंसिलिन इज ए नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक, वेरी इफेक्टिव अगेंस्ट ग्राम पॉजिटिव ऑर्गेन्स। द सेंसिटिविटी ऑफ ए वेरियस ऑर्गेन्स ऑफ ए पेंसिलिन इज ए फॉलो हाईली सेंसिटिव। तो मॉडरेटली सेंसिटिव जो है पेंसिलिन, जिसमें मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पेंसिलिन इज ए बैक्टीरियोसाइडल ड्रग्स। It act by inhibiting the synthesis of a bacterial cell wall. This action is produced by inhibiting the synthesis and a cross linkage of a peptidoglycan. Absorption at fats and excretions on oral administration benzyl penicillin is inactivated by gastric acids. So about 60% is bound to plasma proteins. It is distributed in kidney, liver, plasma and intestine, or normally it is not taken up by CSF. What high concentrations are present in CSF during mammary inflammations? It is eliminated through urine while tubular secretions, preparations and doses, benzyl penicillin tablets 2 log to 4 log unit every 4 hours. Benzyl penicillin injections 2 log to 6 log unit every 4 hours. तो इसी तरह adverse reaction जो है, the adverse reactions of penicillin are intolerance with includes allergic and anaphylactic reactions. Allergy, which is the major problem with penicillin, may occur in the form of skin rash, renal distribution disturbance, anemia. Miscellaneous like nausea, vomiting on oral administrations and steroid inflammatory reactions. Therapeutic use जो है इसका diphtheria, tetanus and gas और streptococcus और in the prophylaxis of rheumatic fevers. Semi synthetic penicillin. ये जो सेमी सिंथेटिक पेंसिलिन है, ये डिसएडवांटेजेस ऑफ द बेंजाइल पेंसिलिन, इनएक्टिवेशन ऑफ ए गैस्ट्रिक एसिड्स, नैरो स्पेक्ट्रम ऑफ ए एक्टिविटीज, शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ ए एक्शंस, प्रोलॉन्ग ऑफ प्रॉब्लम ऑफ ए एनाफिलैक्सिस, सेमी सिंथेटिक पेंसिलिन have been prepared by overcome these disadvantages of benzyl penicillins. Classification of semi-synthetic penicillins: acid resistant, potassium phenoxyethyl penicillin, potassium phenoxyethyl penicillin, penicillin resistant penicillin, or जिसमें क्लोक्सासिलिन, डेक्लोक्सासिलिन एंड ब्रॉड स्पेक्ट्रम पेंसिलिन जो है, एम्पीसिलिन
amoxicillin and telamphicillin, इस तरह के जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं ये आते हैं, तो इसलिए क्लॉक्सोसिलिन जो है इट इज ए मोर पोटेंट देन मेथिसिलिन, फूड इंटरफियर विद इट्स एब्जॉर्प्शंस। और एम्पिसिलिन है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम पेंसिलिन में आता है, तो एमोक्सिसिलिन इट इज ए ब्रॉड एंटीबायोटिक बैक्टीरियल स्पेक्ट्रम्स लाइक एम्पिसिलिन की तरह, इट इज इफेक्टिव ऑरली, इट प्रोवाइड विटर ब्लड लेवल्स, ऑल्सो इट इज हाईली प्रोटीन बाउंड और टाइसक्रीन। तो इसलिए ये जो पेंसिलिन एंड क्लवेनिकल एसिड्स जो है, तो वो है क्लवेनिकल एसिड्स, इट इज कंपाउंड प्रोड्यूस बाय स्ट्रेप्टोमाइसिस, तो इट इज ए पोटेंट इनहेबिटर ऑफ द एंजाइम बीटा लैक्टामेज, इट हैज ए वीक एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी, व्हाट इट प्रोटेक्ट पेंसिलिन फ्रॉम इन एक्टिवेशंस ऑफ ए शनबॉय इंक्रीजेस देयर इफेक्टिवनेस, दस क्लवेनिकल एसिड्स increases the antibacterial spectrums of amoxicillin, erythromycin bhi isi mein aata hai, sources iske jo hai obtained from the fungus se hoti hai, kya ye antibacterial activities sensitive organs are gram positive and some stains, mechanism of actions it is a bacteriostatic in low concentrations and bactericides in high concentrations, it act by inhibiting protein synthesis by bacterial ribosome absorptions, fats and excretions may be absorbed from small intestines, it is partially inactivated by gastric juice, readily diffuses into a body fluid what high concentration is reached in presence of mingled inflammations mostly eliminated in urine in a metabolized form, adverse reaction jo hai nausea vomiting allergic reactions like fever, to preparation and dosage jo hai erythromycin tablet jo hai 1 to 2 ग्राम जो है डेली हम डिवाइडेड डोज से लेते हैं, तो इंजेक्शन भी इसका होता है एथ्रोमाइसिन का, थेरापेटिक यूज है इन पेशेंट्स एलर्जी टू पेंसिलिन, जिस पेशेंट को एलर्जी होती है पेंसिलिन से उनको हम ये देते हैं एथ्रोमाइसिन इन द ट्रीटमेंट ऑफ डायरिया और रियोमेटिक फीवर्स में इसका यूज करते हैं। उसके बाद ऑक्सीथ्रोमाइसिन ऑक्सीथ्रोमाइसिन जो है इट इज ए सेमी सिंथेटिक लॉन्ग एक्टिंग मैक्रोलाइड्स एंटीबैक्टीरियल स्पेक्ट्रम, एरिथ्रोमाइसिन इट इज मोर इफेक्टिव अगेंस्ट एंड लेस इफेक्टिव अगेंस्ट, इट इज एन ऑल्टरनेट टू एरिथ्रोमाइसिन इन रेस्पिरेटरी जेनिटल ट्रैक्ट एंड स्किन इंफेक्शन। उसके बाद एजिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन भी आपने नाम सुना होगा, ये बिलोंग्स टू ए न्यू ग्रुप नाउन एज एजालेट ग्रुप्स, इट डिफर फ्रॉम माइक्रोलेट्स इन दैट द लैक्टोम रिंग्स कंटेन ए नाइट्रोजन एटम, सो इट इज एन एजोलेट ऑफ एरिथ्रोमाइसिन, इट हैज सिमिलर एक्शन एज एरिथ्रोमाइसिन की तरह ही इसका एक्शन है। उसके बाद लिंकोमाइसिन भी आती है, तो सो ये आपका जो चैप्टर है पेंसिलिन एंड अदर जो एंटीबायोटिक्स है इफेक्टिव अगेंस्ट ग्राम पॉजिटिव ऑर्गेन्स खत्म हुआ। सो थैंक यू स्टूडेंट, थैंक्स।